ये IQ का मोबाइल है, ये कर्व डिस्प्ले में है, जो आजकल चल रहा है ना कर्व डिस्प्ले। देखो ये तो इसका डिस्प्ले पढ़ने आया हमारे पास में, लेटेस्ट मॉडल है। देखो ये इसका डिस्प्ले है, देखो ये इस तरीके से आता है। तो नहीं आ रहा मोबाइल भैया, ये फोल्डर है इसका IQ का है ना, ये वाला देखो ओरिजिनल है। ये लिख रहा है केयर OG है ना, जस्ट ये। और ये इस कंडीशन में आया है। इसे ओके करने के बाद में फिर आपको वीडियो दिखाते हैं तो मोबाइल की कंडीशन क्या है। ये मात्र हमने जैसे महंगा है और सर्विस सेंटर पर करीब मान लो 9-10 हज़ार रुपये का पड़ेगा। सेट की कीमत है 35 हज़ार के आसपास, ठीक है। और अपने यहाँ पर ये मात्र ही 5,300 रुपये में डाल के दिया है। ओरिजिनल है, तो केयर OG है। ये देखो ये डालना है इसमें, अभी दिखाते हैं इसकी वीडियो, इसका पूरा करने के बाद दिखाएंगे, ठीक है।